अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको स्ट्रॉबेरी सिरप यानी कि स्ट्रॉबेरी सॉस बनाना बताएंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले 1 कप स्ट्रॉबेरी चाहिए। ये फ्रोज़न है, आप फ्रेश भी ले सकते हैं। उसके अलावा ये चीनी है, आधा कप कॉर्नफ्लोर है, 1 टेबलस्पून फूड कलर रेड, पानी है 3-4 कप। इसके लिए हमें एक जो है स्टेनर भी चाहिए होगा स्टेन करने के लिए। आइए हम स्टार्ट करते हैं। मीडियम लाइट फ्लेम करेंगे, उसमें अपना पानी डालेंगे। हमने इसमें स्ट्रॉबेरी डाल दी। अब इसको हम कवर कर देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, जब इसमें जोश आने लग जाए तो आप ये विस्क लेके इससे थोड़ा सा इसको मैश करें। और साथ ही चीनी डाल के आप पकने दें। चॉप करने की ज़रूरत नहीं है, स्ट्रॉबेरी खुद ही वैसे सॉफ्ट होती है, तो जब आप उसे कुक करेंगे तो वो खुद ही डिज़ोल्व हो जाएगी। इसको अब हम कवर कर देते हैं थोड़ी देर के लिए, और जो फ्लेम है वो आप लाइट ही रखें। ये पानी के साथ बिल्कुल डिज़ोल्व हो जाए। इसको पकाते ही रहें थोड़ा सा जब तक कि आपकी ये स्ट्रॉबेरी जो है इसी स्टेज पे आप थोड़ा सा इसमें फूड कलर डालें। थोड़ा सा मैंने डाला है और जब तक ये इसके ऊपर झाग ख़त्म नहीं होती ना तब तक इसको पकना। अमन देखें ये कलर ठीक है रेड वाला या और ठीक है? नहीं। ये देखें अब इसकी झाग जो है ख़त्म हो रही है, बिल्कुल तो नहीं है लेकिन ये देखें आप इस कंडीशन में जो है ये स्ट्रॉबेरीज में हो चुकी है मिक्स। अब हम इसको स्टेन कर लेंगे। इस तरह का कोई स्टेनर ले लें आप और इसको स्टेन कर लें, ठीक है। ये देखें इस कंडीशन में आ चुकी है। इसको थोड़ा सा इसको ठंडा हो लेने दें, बहुत गर्म है। स्पैचुला ले लें या कोई सा भी आपके पास जो स्पून है ले लें आप। इस तरह देखें निकालिए इसमें से अच्छी तरह से। चीनी अगर आप तेज़ रखना चाहते हैं तो थोड़ी सी बढ़ा लें, चख लें अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। वैसे ये काफ़ी तेज़ है, 1/2 कप, 1 कप के लिए 1/2 कप काफ़ी है। अच्छा, ये जो इसका पल्प है बचा ना, ये भी काम आ सकता है। आप इसको जैम बना सकते हैं, तो इसको वेस्ट ना करें इसके पल्प को। ये सॉस आप आइसक्रीम के ऊपर डाल के, योगर्ट के ऊपर डाल के इस तरह की चीज़ें बच्चे खाते हैं। ये आप देख सकते हैं 1 कप में कितना हमारा बनी है। सिर्फ बेहतर है कि फ़्रेश बना ली जाए, जैसे कि ये 1 मीन्स के मंथ के लिए हम रख सकते हैं। प्रिजर्व करने के लिए कुछ चीज़ भी नहीं डाल रहे, तो थोड़ी होगी तो वो यूज़ हो जाएगी, नहीं तो फिर आपकी मेहनत वेस्ट हो सकती है।
कप में इतना हमारे पास सेफ्रॉन है। ठीक है, अब ये आप देख सकते हैं कि ये लिक्विडी फॉर्म में है, तो इसको थोड़ा सा थिक करने के लिए जो हमने एक कॉर्नफ्लोर लिया था, 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लिया था, वो थोड़े से पानी में इस तरह अच्छी तरह से डिज़ोल्व कर दें ताकि इसके लम्स ना हो। लेकिन जैसे अब इसमें जोश आया, आप थोड़ा थोड़ा कर, ये देखें जैसे मैंने डाला है ये इस तरह की, ये देख लें इतना थिक हो चुका है। तो बस ये हमारा सॉस रेडी है, बस एक दफ़ा जोश आने दें और ये हमारा रेडी है। अब इसको फ्लेम ऑफ कर लें, थोड़ा सा इसको ठंडा होने दें और फिर हम इसको डाल देंगे। देखिए ये देखिए हमारा सॉस तैयार हो चुका है और ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब आप कोई सी भी बॉटल लें, उसके ऊपर कैन रखें, इधर थोड़ा सा इधर ठीक है, और बिस्मिल्लाह। चलो ये देखिए हमारी बोतल